हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी। आप देख रहे हैं जॉन टेक थेरेपी। और भाई ये वीडियो है जो आपको अपडेट करने के लिए ही, क्योंकि कल और परसों में अपने बोट अवंते के जो नया वूफर आया है, सॉरी साउंड बार आया है थंप करके, वो आ जाएगा। और यार तुम्हारे बोलने पे इतना रिस्क लिया भाई, तुम इंस्टाग्राम पे और यार हर कमेंट बॉक्स में आके ऐसे बोलते हो थंप थंप, तो भाई तुम्हारे लिए रिस्क लिया। और यार रिस्क तो क्या ही है, मैंने कैश ऑन डिलीवरी पे करा है। जो बोट का आ रहा है अभी नया वाला साउंड बार फ्लिपकार्ट से, और तुम सबको पता है मेरा और फ्लिपकार्ट का स्पीकर के मामले में इतना अच्छा कॉम्बो नहीं है। फ़ोन के मामले में तो फ्लिपकार्ट बेस्ट है भाई, लेकिन स्पीकर के मामले में ना ना ना। तो भाई जैसे हम सबको पता है भाई, इसने अभी इसका प्राइस बीच में 8,000 हुआ था, अब ये 6,500 रुपये का है। और ये फिलहाल जिस तरह की साउंड प्रोड्यूस करता है, मतलब जबरदस्त है। और वो यार बोट ने पता नहीं क्या करा है, स्टार्टिंग में शायद 3-4 पीस बेचे, क्या करा है क्या नहीं करा, 6200 रुपये का, ठीक है। और अब सीधा प्राइस 9,000 का कर दिया। मतलब मेरे समझ नहीं आता ये बोट का मतलब सिस्टम क्या है। मेरे को ना पल्ले नहीं पड़ती बोट की स्ट्रेटेजी का। कई बारी तो चाहे तो अपना प्राइस वही रखते। और अब भाई अगर मेरे को जो तुम्हारे आगे मैंने ना कम्युनिटी पोस्ट में पोस्ट शेयर कर रखी है, तो तुम्हें पता भी लग जाएगा। ये मतलब बोट का मतलब मैंने खरीद के जो सच बताऊंगा वही बताऊंगा। अगर इससे अच्छा हुआ तो मैं बताऊंगा तुमको अच्छा है, और या फिर इसके बराबर हुआ वो भी मैं तुम्हें बताऊंगा। अगर नहीं हुआ इसके बराबर या इससे कम हुआ, मैं जो रहेगा मैं तुम्हें बताने वाला हूँ। तो ऐसा है भाई। अब मेरे को ये समझ नहीं आ रहा। अब यार वैसे उसके देख वेख के फ्लिपकार्ट पे रिव्यू तो सही है। तुम्हें यार कैसे दिखाऊं, मतलब मेरे को ना फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करते हुए भाई इतनी सरदर्दी लगती है ना, और बोट की साइड से तो मतलब ऑप्शन ही नहीं है, आउट ऑफ स्टॉक है वहाँ पे। समझ ही नहीं आ रहा। तो भाई दोबारा देखो एक बारी, इसका रिमोट देख लो एक बारी, ठीक है। और सेम यही रिमोट थंप में आने वाला है। ये कनेक्ट हो गया, 11 पे वॉइस है। तो भाई मेरे फंक्शन में बता देता हूँ। पावर बटन, म्यूट, ये पेयरिंग मोड है, ये इनपुट है जिससे आप अपना ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो, ब्लूटूथ, ऑक्स या फिर अपना ऑप्टिकल। ये वॉल्यूम प्लस, वॉल्यूम माइनस, नेक्स्ट सॉरी प्रीवियस, नेक्स्ट, पॉज, प्ले, या फिर इसको होल्ड रखोगे तो रीसेट हो जाएगा आपका साउंड बार। और ये भाई अपने 3 मोड जैसे म्यूज़िक, न्यूज़, मूवी। और ये 3D है, आपको थोड़ा अपना क्या कहते हैं उसे, थोड़ा सा एक 3D साउंड मिलेगी हल्की फुल्की, उससे ज़्यादा कुछ नहीं मिलेगा। तो भाई इसी तरह का है। और इससे ये बटन है जो ट्रिबल प्लस माइनस, बेस प्लस माइनस, और 3D का तो तुम्हें बता ही दिया मैंने। और ये बोट ये सॉरी ये गोवो ने मेरे को नया रिमोट दे रखा है और मस्त काम कर रहा है अपना। ठीक। तो भाई अब इससे ज़्यादा तो मैं क्या ही बोलूँ। अब मेरे से वेट नहीं हो रहा, कल देखते हैं। और ना भाई हो सका ना कल ना लाइव अनबॉक्सिंग करेंगे अपने बोट वाले साउंड बार की, अपने फुल प्रूफ के साथ। क्योंकि भाई फ्लिपकार्ट ने मेरे को 1 महीना तंग करा था और मेरे को रिफंड भी नहीं दे रहे थे भाई। सबको पता है फ्लिपकार्ट रिप्लेसमेंट, रिफंड और रिटर्न में जीरो है भाई, जीरो। क्योंकि सेलर का फुल कंट्रोल रहता है इन सारे सामानों पे। तो भाई इससे ज़्यादा क्या ही बोले। तुम्हें भी पता है मेरा जो दिमाग ख़राब हुआ ना। और भाई अगर चाहते हो ये मेरे, अगर तुम्हें लग रहा है मैं झूठ बोल रहा हूँ, तो एक काम करना, मेरे चैनल पे जाके सर्च कर लेना बोट का ब्लिट्स और मोटरोला का साउंड बार। दोनों बार फ्लिपकार्ट ने भाई जो दिमाग ख़राब करा है ना,
कसम से भाई तुम सामान खरीदना ही बंद कर दोगे फ्लिपकार्ट से, लेकिन नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं अपना खरीदता हूँ, फ़ोन खरीद लेता हूँ, वॉशिंग मशीन लिया मैंने, बाकी सब में यार ठीक रहता है। पता नहीं ये रिटेल नेट सेलर पता नहीं क्या ही सेलर है। और एक्सपीरियंस बताऊँ मैं फ़ोन के मामले में भाई, मेरे को फ्लिपकार्ट बहुत सही लगता है। इनका आपको पता होगा जीव्स है कुछ करके, वो आता है घर पे। आप अगर आपके फ़ोन में कोई दिक्कत है वो यहीं से अप्रूव करेगा और रिप्लेसमेंट के लिए आपका फ़ोन अप्रूव हो जाएगा, तो इतनी भी कोई दिक्कत नहीं है। मेरा मोटरोला वाला लिया था मैंने, उसमें फिंगरप्रिंट काम नहीं कर रहा था, तो 7 दिन के अंदर अंदर मेरे को वो मिल गई थी रिप्लेसमेंट, नया फ़ोन, और वो मस्त चल रहा है अभी भी। चेंज होगा, बम्पर की स्लाइडिंग चेंज होगी। बताओ यार गाड़ी कितने मतलब मेरे में सेंटर में ही खड़ी रहती है जब देखो। पहले अभी सनरूफ बन के इसके 10-15 दिन में भाई अभी आपको बताइए ना भाई हमारे गाड़ी के साथ क्या सीन हुआ था भाई, फट गई। तो भाई देख लो, साउंड एक्सपीरियंस अभी भी मस्त ही है यार इसका। बस अब मेरे से तक वेट ही नहीं हो रहा डिलीवरी का, लेकिन यार थोड़ी बस वही टेंशन है यार, ये बस धोखा ना हो जाए फिर से। लेकिन पहले अच्छी तरह मैं चेक करूँगा। अगर भाई उस बंदे ने ना मेरे को अगर मना कर दी ना कि आप बॉक्स नहीं चेक कर पाओगे, तो भाई मैं तुम्हारे आगे ही, मतलब तुम्हारे आगे क्या कह रहा हूँ, मतलब तुम्हें वीडियो बना रहा हूँ मैं, तो उसी टाइम हम डिलीवरी कैंसिल रिजेक्ट कर देंगे कि भाई हमें नहीं चाहिए। तो ये होता है भाई सिस्टम सारा। मज़ा आ गया भाई सुन के, मतलब जैसा नया आया था ना अभी भी वैसे का वैसे ही है, तो इतना मस्त है ना भाई सिस्टम इसका। तो भाई अभी 7 पे आवाज़ है, 7 पे। अच्छा लगता है आपको टेक न्यूज देने में, आपसे कनेक्ट रहने में, क्योंकि ये चैनल पर हमारा सबसे फेमस वीडियो है जो आप लोग बहुत प्यार देते हैं। आज हमने एक बढ़िया फैक्ट्री टूर वीडियो किया है, 3.5 साल बाद हम और रिमोट देखो यार, तुम्हें सेम ही मिलने वाला है, कोई खास चेंज नहीं है। और ये नया रिमोट मिला हुआ मेरे को गोवो की तरफ से, बराबर काम कर रहा है। और रियलमी का भी रिमोट मैंने पता नहीं भाई कहाँ रख दिया, वो भी मेरे को नया मिला है। तो रियलमी की भी तारीफ़ कर देते हो यहीं पे बैठे बैठे ज़रा, उनकी भी सर्विस भाई 1 नंबर की है। और गोवो की तो सर्विस यार मुझे सही बता रहा हूँ, मुझे पहले लगता था कि बेकार होगी, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, बढ़िया सर्विस है, 10 में से 10 नंबर है इनको। गोवो वालों को भी वेल डन गोवो, बहुत ही मस्त काम कर रहे हो तुम।